अपने घर के लिए स्मार्ट सिक्योरिटी चाहिए बिना वाईफाई के? तो ट्राई करो ड्रमस्टोन वायरलेस वीडियो डोरबेल। एकदम 100% वायरलेस, बिना वायरिंग या ड्रिलिंग के इंस्टॉल हो जाता है। इसमें मिलता है 170 डिग्री वाइड एंगल कैमरा, 4.3 इंच HD टच स्क्रीन और 2-वे ऑडियो, जिसे आप डोर खोले बिना विजिटर से बात कर सकते हो। ये IP65 वाटरप्रूफ डिवाइस हर मौसम में परफेक्टली काम करता है और सबसे बड़ी बात, मिलती है 10 साल की वारंटी। अब हर घर बनेगा स्मार्ट और सिक्योर। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जरूर चेक करें।